जुहार आपण मैंने देखुन आकाश मीडिया बरगढ़ एसपी निर्देश में सहला आईआईसी हरिबंधु गड़तिया नेतृत्व में गठन करा दल विभिन्न जगह के रेड कर सहला थाना अंचल रे गला 21 सेप्टेम्बर दिन 194टा एस्कप कप सिरप 30 लिटर अपमिश्रित कप सिरप गोटे टीवीएस स्पोर्ट्स बाइक 960 टଙ୍କା और 2टा मोबाइल फोन जबत कर सहला थाना रे आईपीसी अंडर सेक्शन 274 275 मामला रुजु कर अभियुक्त मान कोर्ट चालान कराई।